दिल से एक आवाज आई थी। यह कहानी मेरी दादी ने सुनाई थी। एक लड़की थी बादलों में, एक लड़का गिना जाता था बादलों में। कहता था कोई आने वाला है बादलों से जमीन पर, उतर के मेरे सांसों में समाने वाला है। उसे बिना देखे इजहार करता हूँ कि उसे बिना देखे इजहार करता हूँ। कहता था उससे खुद से ज्यादा प्यार करता हूँ। इतना सब सुन के परी ने जमीन पर आने के लिए ठानी। दादी ने रोका, बाबा ने समझाया, पर किसी के एक न माने। रात के वक्त चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। रोशनी के नाम पर बस एक चांद का बसेरा था।